बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं आप? उम्मीद है बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। तो आज मैं आपके लिए एक बना रही हूँ दायमी नज़ला ज़ुकाम के लिए एक दूध खास। जो पहले पुराने बुज़ुर्ग होते थे वो इसी तरीके से बनाते थे और बना के इसको पी लें 6-7 दिन, इसके साथ बिल्कुल नज़ला सही हो जाएगा और दोबारा जल्दी से नज़ला ज़ुकाम होगा भी नहीं। बहुत ही अच्छा है, दिमाग के लिए भी बहुत ही ताकत देता है और अगर किसी के केरा गिरता हो तो उसके लिए भी ये बहुत ही मुफीद है। तो इसके लिए देखें, हमने लिया तकरीबन 2 चम्मच खसखस के हैं और 7 हमारे पास बादाम की गिरियाँ हैं और 5 काली मिर्चें हैं। तो इसको हम एक बर्तन के अंदर पानी लेंगे आधा गिलास, उसके अंदर इस सब कुछ को एक साथ भिगो देंगे और 4 से 5 घंटे के लिए इसको रख देंगे। ये देखें, एक दूसरे बर्तन में इसमें हमने पानी लेके इसके अंदर हमने अपनी खसखस और इन गिरियों को और मिर्चों को भिगो दिया है। अब हम इसको 4 से 5 घंटे के लिए छोड़ देंगे। उसके बाद ये हमारी खसखस भी अच्छी तरह फूल जाएगी और ये बादाम की जो गिरियाँ हैं इनके भी छिलके बिल्कुल नरम पड़ जाएंगे। फिर हम इनको छील लेंगे और फिर मैं आपको बताती हूँ कैसे हम इसको घोट लेंगे। ये देखें, ये हमारे इस भीगे हुए को 5 से 6 घंटे हो गए हैं। तो अब हमारी जो गिरियाँ बिल्कुल नरम हो गई हैं और खसखस भी फूल गई है। अब हम अपनी इन गिरियों को छील लेते हैं। देखिए, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये देखें, इस तरह से बहुत ही आराम के साथ इनका छिलका उतर जाएगा। हाँ, ये देखें नाजरीन, हमने ना ये सारे अपनी जो है बादाम वो छील लिए और इस तरह से ये देखें अब हमारी ये जो खसखस है इसमें से हम पहले पानी ऊपर से एक बर्तन लेके उसमें निकाल लेंगे कि बिल्कुल ऐसे। और ये देखें, ये आसानी के साथ निकल सकती है। ये देखें, इसको आप अगर कुंडी में बनाएं तो ये ज़्यादा अच्छा है। वैसे आप ग्राइंड भी कर सकते हैं अगर आपके पास कुंडी नहीं है। ये देखें, ये हमारी सारी अब ये निकल आई है। ये देखें, पहले इसको ना आहिस्ता आहिस्ता ऐसे बना लें, फिर उसके बाद इसको थोड़ा सा रगड़ लेते होते हैं। अगर ये थोड़ी खुश्क लगने लगे तो थोड़ा सा पानी का छींटा भी लगा लेंगे जिसके अंदर हमने इसको भिगोया हुआ था। ये देखें, इसको मैंने पानी का छींटा लगा लगा के बिल्कुल मुलायम कर लिया। इसको यूं करके चेक करना है, यूं करके ऐसे इसको चेक करना है, ये बिल्कुल मुलायम हो। जब ये बिल्कुल मुलायम होगी तो तब ये हमारी तैयार है। इसको अब हम किसी बर्तन में निकाल लेंगे। ये देखें, ये बिल्कुल तैयार है और इसको मैंने एक कोली में निकाल लिया है। अब हमने लेना है देसी घी 1 चम्मच। ये देखें, ये एक सॉस पैन में मैंने लिया है 1 चम्मच देसी घी। ये देखें, वो अच्छी तरह से गर्म हो रहा है। जैसे ही वो अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो हमने इसको उसके अंदर डाल देना है। ये बहुत ही मज़ेदार दूध बनता है, बहुत ही जायकेदार। पहले घी की इतनी प्यारी खुशबू, आप एक बार ट्राई ज़रूर करके देखें। ये सिर्फ़ एक बार पीने से इससे फ़ौरन नज़ले ज़ुकाम को आराम आना शुरू हो जाता है।
ये देखें, ये हमारा घी अच्छी तरह से गर्म हो गया है। अब मैं इसके अंदर इसको डाल दूँगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको 2 से 3 मिनट मैं इसके अंदर इसको पकाऊंगी, फिर उसके अंदर हम दूध डालेंगे। ये देखें ये किस तरह से पक रहा है। इसको ऐसे थोड़ा हिला भी लें ताकि ये नीचे ना लगे। अब मैं इसके अंदर 1 गिलास दूध का डाल दूंगी और उसमें 1 से 1.5 चम्मच चीनी का। बाकी अगर आप ज़्यादा पसंद करते हैं तो थोड़ी तेज़ कर लें। ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब इसको हम 1 से 2 उबाले डलवा लेंगे इसके अंदर, ताकि इसका अच्छी तरह से दूध में टेस्ट भी आ जाए और असर भी। ये देखें नाजरीन, ये हमारा दूध अब बिल्कुल तैयार है। इसको मैंने 2 उबाल डलवा लिए और इसके अंदर चीनी भी ऐड कर दी थी। बस अब इसको नीम गर्म ही इस्तेमाल करना है।